आसान नहीं है। रास्ते क्या क्या छीन लेते हैं ये सिर्फ मुसाफिर को पता होता है। इंसान का चेहरा नहीं, उसकी सोच और व्यवहार बताता है कि वो कितना खूबसूरत है। लोग गलत इंसान से धोखा खाकर सही इंसान से बदला लेते हैं। तन्हाई से तंग आकर हम मोहब्बत की तलाश में निकले थे, लेकिन मोहब्बत भी ऐसी मिली कि और तन्हा कर गई। जो आदतें आज तू हंसी में टाल रहा है वही कल तुझे दुनिया से पीछे कर देंगी। कौन कहता है कि आंसुओं में वजन नहीं होता, एक भी छलक जाता है तो मन हल्का हो जाता है। सच ही कहा था किसी